All right, the very latest coming in on the Modi cabinet, details of which we've been breaking to you since morning. And JP Nadda is going to take oath as a minister in Modi 3.0. Remember, his term as BJP president ends this month. There was huge speculation about what lies ahead. And now we can tell you that he is going to be a part of the Modi cabinet. Let's take this across to Amit and Mohit, both joining us now. Amit, bade waqt se ye baatein chal rahi thi, Anurag Thakur का नाम भी नहीं है, जेपी नड्डा का नाम भी नहीं था, क्या हिमाचल का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा? अब जेपी नड्डा मंत्रिमंडल में होंगे। जी हाँ, देखिए ये बड़ी खबर है, और क्योंकि थोड़े से कंफ्यूजन इसलिए भी हो गया था जब वो तमाम चेहरों से मिल रहे थे, तमाम लोगों से मिल रहे थे जो कि कैबिनेट में सहयोगी हो गए, तो उस वक्त प्रधानमंत्री के बगल में नड्डा जी बैठे हुए थे और सामने वो सारे लोग थे जो कैबिनेट में शामिल होने वाले थे। लेकिन अब जो सोर्सेज बता रहे हैं कि वो नरेंद्र मोदी सरकार 3 में वो शामिल होने जा रहे हैं, कैबिनेट मंत्री के तौर पर वो शपथ लेंगे। वैसे भी उनका जो कार्यकाल है वो जून महीने के आखिरी तक ही एक्सटेंड किया गया था और जून के बाद नया अध्यक्ष चुना जाएगा, तो तक अध्यक्ष नहीं चुनाएगा तब तक वो बीजेपी अध्यक्ष के तौर पर काम भी करेंगे, लेकिन मोदी सरकार में एक बार फिर वो शामिल होने जा रहे हैं। इससे पहले आपको याद होगा कि जब उनको अध्यक्ष बनाना जा रहा था तो उससे पहले उनको मंत्री पद से इस्तीफा दिया गया, फिर इसके बाद वो संगठन में आ गए, अध्यक्ष के तौर पर वो काम कर रहे थे, लेकिन अब उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है। ऐसे में मोदी सरकार में उनको फिर से केंद्रीय मंत्री की जिम्मेदारी दी जाएगी और सोर्सेज ये बता रहे हैं कि उनको महत्वपूर्ण मंत्रालय भी दिया जाएगा, एक सीनियर मिनिस्टर के तौर पर, एक्स प्रेसिडेंट के तौर पर उन्हें कोई एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी जाएगी मंत्रालय के तौर पर। वी गेटिंग इन मोर ब्रेकिंग न्यूज, जेपी नड्डा विल लुक आफ्टर द वर्क ऑफ द नेशनल प्रेसिडेंट टिल द इलेक्शन ऑफ द न्यू प्रेसिडेंट लाइक अमित जस्ट सेड, बट बिफोर आई ब्रिंग इन मोहित, वेरी क्विकली आई वांट टू आस्क, बड़ा सवाल फिर यह रहता है कि अगला भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष कौन होंगे? अमित, all right, we seem to have lost the line with Amit. Let's bring in Mohit on this one. JP Nadda is going to look after the work of the party, but who could take over from him? Mohit. Yes, Padmaja, JP Nadda will continue to remain and function as the party president till the new party president is announced. So what we expect is that by the end of this month, or in midst of this month, the new president of the Bharatiya Janata Party would be announced. And we know for a fact that how JP Nadda will be taking oath as a minister, and in all likelihood he'll get a cabinet post, a plum portfolio. He has been a health minister earlier before being the party president, given the fact that if you are a party president, you cannot be a minister. And that is why perhaps when his term is coming to an end, he's been inducted into the new cabinet, Modi 3.0. Now, the question is that who exactly will be the new president? Because all the senior, it was being speculated that Amit Shah might come to the central politics. He might not become the minister. But now that he has become a minister, he was there at the meeting. He will take the call. So it remains to be seen. There are various names which are coming up. But nothing from the party is being confirmed. It was being speculated earlier that Bhupendra Yadav could take his place, Dharmendra Pradhan. Or some are now saying that if Anurag Thakur has not got a place, will he have an active role to play in the politics of the party? So that all remains to be seen, that who exactly will be the choice of the BJP, given the fact that they have lost a few seats and they need somebody who can work on the ground, specifically in the states of Maharashtra and UP. And in Maharashtra, the elections are all set to take place in some time from now. You know, the funny thing is, जिस जिसके नाम चल रहे हैं अमित सुबह से कि उनको अगला अध्यक्ष बनाया जा सकता है भारतीय जनता पार्टी का, सभी को कैबिनेट में शामिल कर लिया, भूपेंद्र यादव, शिवराज सिंह चौहान, नितिन गडकरी, कौन बनेगा अध्यक्ष, मिलियन डॉलर क्वेश्चन। जी हाँ, देखिए मुझे लगता है कि ये सवाल है सबके मन में होगा और खास करके पार्टी के कार्यकर्ता जो है उनके मन में ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि अगर आप देखिए तो अब कैबिनेट बन गया है, कैबिनेट का स्वरूप सामने है, 65 से ज्यादा लोगों को चुन लिया है नरेंद्र मोदी ने अपने मंत्रिमंडल सहयोगी के तौर पर। इसके अलावा एक दूसरा बड़ा काम जो बचेगा वो मुझे लगता है कल परसों में हो जाएगा कि ओडिशा में मुख्यमंत्री कौन होगा। और इसके बाद मेरी एक आज दिन में किसी बड़े सीनियर मंत्री से बात हुई, मैंने पूछा कि अध्यक्ष कौन होगा, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा कि आप बस इंतजार कीजिए, और ये हमेशा से सरप्राइज एलिमेंट होता है। और सबसे बड़ी बात कि नरेंद्र मोदी ये पद जो है ये कौन होगा ये तय प्रधानमंत्री मोदी करते हैं, सलाह मशवरा सब करते हैं, लेकिन अंतिम फैसला प्रधानमंत्री मोदी का होता है अध्यक्ष पद को लेकर। इसीलिए कहा यह जा रहा है कि संगठन में 2-3 नाम ऐसे हैं जो कि पिछले कुछ दिनों में सामने उभर कर आए हैं, चाहे सुनील बंसल की बात करिए, विनोद तावड़े की बात कीजिए, एक संगठन के तौर पर उन लोगों ने काम किया है। इसके अलावा भी कुछ नाम ऐसे थे जिनके बारे में, जैसा आपने
भी कहा जिन जिन नामों की चर्चा हुई सबको मंत्रिमंडल बना दिया, मंत्री बना दिया गया है। तो ऐसे में अब मुझे लगता है कि जो सीनियर नेता से मेरी बात हुई उन्होंने कहा कि आप लोग इस पर ज्यादा दिमाग मत लगाइए, कुछ दिन इंतजार कीजिए, करीब 15 तारीख के बाद प्रधानमंत्री विदेश जाएंगे, विदेश जाने के बाद वो एक्सरसाइज शुरू होगा नए अध्यक्ष के चुनने का, तो इंतजार थोड़ा करना पड़ेगा। लेकिन मुझे लगता है कि नजरें अब हम लोग को खोजनी पड़ेगी कि ऐसा व्यक्ति जो कि संगठन को संभाल सके, ऐसे वक्त पर जो पूरे कार्यकर्ता को मोटिवेट कर सके, नॉर्थ और साउथ के बीच का पुल का काम कर सके। एक ये भी आ रही है कि इस बार हो सकता है कि दक्षिण भारत से अध्यक्ष चुना जाए, तो बहुत सारे स्पेकुलेशन है और निश्चित तौर पर नरेंद्र मोदी अमित शाह के दौर में स्पेकुलेशन बहुत होते हैं और फैसला जो होता है हमेशा चौंकाता है। क्या दक्षिण भारत से? कुड द नेक्स्ट बीजेपी प्रेसिडेंट कम फ्रॉम द साउथ ऑफ इंडिया? वी आर गेटिंग इन फ्रेश